धारचूला मुनस्यारी में हुए वाहन दुर्घटनाओं की होगी मजिस्ट्रियल जांच। जिलाधिकारी रीना जोशी ने बताया कि 22 नवंबर 2022 को भैंसकोट नाचनी मोटर मार्ग के भोलीचिना में वाहन संख्या UK05 TA 3103 दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी, जिसमें चालक 35 वर्षीय नैन सिंह की मौत होने की सूचना मिली थी। दुर्घटना के कारणों की मजिस्ट्रेट जांच के लिए SDM मुनस्यारी को नामित किया गया है। वहीं धारचूला के मांगती में 17 फरवरी 2023 को वाहन संख्या UK05 TA 2681 दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसमें नेपाल निवासी एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। वाहन दुर्घटना के कारणों की मजिस्ट्रेट जांच के लिए उप जिला अधिकारी धारचूला को नामित किया गया है। जांच के उपरांत दोनों दुर्घटनाओं की 15 दिन में रिपोर्ट दी जाएगी, जिसके बाद पीड़ितों को नियमानुसार आर्थिक सहायता का भुगतान किया जाएगा। टनकपुर तवाघाट राष्ट्रीय राजमार्ग के ग्वालगांव में लगा भारी जाम, आवाजाही करने वाले यात्रियों को हुई परेशानी। टनकपुर तवाघाट राष्ट्रीय राजमार्ग के अंतर्गत ग्वालगांव में सोमवार शाम भारी जाम लग गया, जिसके चलते आवाजाही करने वाले लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। बड़े वाहनों की आवाजाही के दौरान राष्ट्रीय राजमार्ग के दोनों ओर खड़े वाहनों के चलते 1 घंटे से अधिक समय तक जाम लगने से समय पर घर पहुंचने की उम्मीद कर रहे यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। पूर्व में उप जिलाधिकारी के द्वारा ग्वालगांव में खड़े वाहनों को हटाने के आदेश जारी किए गए थे, लेकिन सही तरह से आदेश का पालन नहीं होने से जाम की समस्या जस की तस बनी हुई है। एल्धारा में आपदा सुरक्षा निर्माण कार्य हुआ शुरू, 20 करोड़ की लागत से 3 माह में पूरा होगा काम। पिछले 3 वर्षों से धारचूला नगर की सुरक्षा के लिए खतरा बने आपदाग्रस्त एल्धारा क्षेत्र में सोमवार को स्थानीय लोगों, ठेकेदार व विभागीय अधिकारियों की मौजूदगी में विधिवत पूजा के साथ निर्माण कार्य शुरू हो गया, जिससे स्थानीय लोगों को राहत मिली। अधिशासी अभियंता फरहान खान ने बताया कि 20 करोड़ की लागत से 3 माह में सुरक्षा निर्माण कार्य पूरा किया जाएगा। ब्लॉक प्रमुख धन सिंह धामी ने मुख्यमंत्री पुष्कर धामी का आभार जताते हुए कहा कि निर्माण पूरा हो जाने से नगर मुख्यालय के साथ NH की सुरक्षा भी सुनिश्चित हो सकेगी। उन्होंने आपदा पर राजनीति करने वालों को सरकार का आभार जताने की नसीहत दी। आपदा संघर्ष समिति के अध्यक्ष नेत्र कुंवर, नंदा बिष्ट, लक्ष्मी गुंजाल, खड़क दानू, व्यापार संघ अध्यक्ष भूपेंद्र थापा ने कार्य शुरू होने पर सरकार का आभार जताते हुए बरसात से पहले कार्य पूरा नहीं होने पर फिर से आंदोलन की चेतावनी दी। इस दौरान अरुण कंस्ट्रक्शन कंपनी के इंद्रजीत शर्मा, सिंचाई विभाग के अधिशासी अभियंता फरहान खान, सहायक अभियंता DK सिंह, अपर सहायक अभियंता अरविंद सैनी आदि मौजूद रहे। देवी आपदा से धारचूला के एल्धारा में जो क्षेत्र प्रभावित हो गया था, उत्तराखंड सरकार की संवेदनशील नीति से वो कार्य आज से प्रारंभ हो गया है और पूरे क्षेत्रवासी हम माननीय अपने प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री श्रीमान पुष्कर सिंह धामी जी का आभार व्यक्त करते हैं कि आपने इतने त्वरित गति से काम किया। यही नहीं, धारचूला में चाहे तटबंध का मामला हो और भी अन्य विकास कार्य आपके कुशल नेतृत्व से इन क्षेत्रों में कार्य हो रहा है, जिसके लिए हम सब लोग आपके विशेष रूप से बधाई अर्पित करते हैं आपको। और पिछले दिनों कुछ विपक्षी इसमें आपदा में राजनीति कर रहे थे और उनका आरोप था कि भाजपा अपने चहेते ठेकेदारों को ढूंढ रही है। कांग्रेस का कार्यकाल होता तो संभवतः ऐसा होता, लेकिन जीरो टॉलरेंस की सरकार पारदर्शी रूप से काम कर रही है और आज से जो कार्य प्रारंभ हुआ उसके लिए विशेष रूप से हम सभी क्षेत्रवासी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार और माननीय पुष्कर धामी जी के नेतृत्व में जो कार्य हो रहे हैं उसके लिए विशेष रूप से हम बधाई अर्पित करते हैं। मिलिट्री स्टेशन धारचूला में पूर्व सैनिक रैली का हुआ आयोजन, बड़ी संख्या में पहुंचे पूर्व सैनिक व वीर नारियां। सोमवार को धारचूला में दूरस्थ क्षेत्र के पूर्व सैनिकों और वीर नारियों को सहायता प्रदान करने के लिए पंचशील ब्रिगेड के अंतर्गत धारचूला मिलिट्री स्टेशन में भूतपूर्व सैनिक रैली व चिकित्सा सहित अन्य विशेष सुविधा प्रदान करने के लिए शिविर का उद्घाटन कर्नल अजय पाल सिंह के द्वारा किया गया। चिकित्सा शिविर में कनाली छीना, DD हाट, मुनस्यारी, धारचूला के ग्रामीण क्षेत्रों से पहुंचे लोगों को स्वास्थ्य जांच के बाद दवा वितरित की गई। स्टेशन कमांडर कर्नल अजय पाल सिंह ने रैली को संबोधित करते हुए संकट काल में प्रशासन व समाज को सहयोग करने के लिए भूतपूर्व सैनिकों की सराहना की। इस दौरान उन्होंने कहा कि पूर्व सैनिकों को अच्छी सुविधा प्रदान करने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। रैली में हवलदार भानी राम ने पूर्व सैनिकों को सरकार के द्वारा
चलाई जा रही नवीनतम पेशेवर स्वरोजगार पेंशन और वित्तीय नीतियों के बारे में जानकारी दी। रैली में 637 से अधिक भूतपूर्व सैनिक व 37 वीर नारियों ने प्रतिभाग किया। रैली में युद्ध विधवाओं, युद्ध में दिव्यांग व्यक्तियों को सहायता सामग्री प्रदान की गई। कार्यक्रम का संचालन हवलदार भवन पलड़िया ने किया। इस दौरान लेफ्टिनेंट कर्नल मोहन चंद्रा, सूबेदार भानीराम, उमेश सिंह, ईश्वरी दत्त, गोविंद सिंह, होशियार सिंह, नंदन सिंह आदि मौजूद रहे। जो हमको स्कूटी मिली है इसके लिए हम आभार व्यक्त करते हैं भारत सरकार का और कुमार स्कूट के सीओ साहब को सामान दिया गया स्कूटी इससे हम बहुत खुश हैं। बहुत अच्छा लगा हम लोगों को। और आज से भी ऐसे सैनिकों के जो डिसेबल सोल्जर होते हैं उनको हमेशा ऐसे कुछ ना कुछ देने की कम से कम कोशिशें होनी चाहिए साहब। और क्या। और वल्थी के हितेश ने गोल्ड, निहाल ने ताइक्वांडो प्रतियोगिता में जीता सिल्वर मेडल। विधायक सहित क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों ने दी शुभकामनाएं। भारत और कोरिया के राजनयिक संबंधों के 50 वर्ष पूर्ण होने पर आयोजित अखिल भारतीय अंतरसाई ताइक्वांडो प्रतियोगिता में मुंशियारी के ग्राम सभा वल्थी के 15 वर्षीय हितेश ने सर्विसेज जूनियर टीम कुमाऊं रानीखेत की ओर से खेलते हुए गोल्ड मेडल जीता। छोटे भाई निहाल ने सर्विसेज टीम नासिक आर्टिलरी की टीम से खेलते हुए सिल्वर मेडल जीता। हितेश पूर्व में विशाखापट्टनम में आयोजित जूनियर नेशनल में गोल्ड तथा नेपाल पोखरा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय ताइक्वांडो टूर्नामेंट में भी गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। निहाल ने मध्य प्रदेश उज्जैन में आयोजित ताइक्वांडो प्रतियोगिता में भी गोल्ड मेडल जीता था। हितेश और निहाल दोनों सगे भाई हैं। माता मुन्नी देवी आम गृहिणी हैं। पिता जगदीश देवली किसान व सामाजिक कार्यकर्ता हैं। दोनों होनहार भाइयों को अभी तक सरकार के द्वारा किसी भी प्रकार का सम्मान और सहायता नहीं मिली है। स्थानीय विधायक हरीश धामी, ब्लॉक प्रमुख मुंशियारी भावना देवी, धारचूला ब्लॉक प्रमुख धन सिंह धामी, नगर पालिका अध्यक्ष राजेश्वरी देवी, ब्लॉक प्रधान संगठन अध्यक्ष धर्मेंद्र कुमैया, अनवाल समुदाय के अध्यक्ष गुमान सिंह बिष्ट आदि ने उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए दोनों विजेता भाइयों को शुभकामनाएं दी हैं। इंटक के मोहन अध्यक्ष रघुवर बने महामंत्री, बोले कर्मियों के हित में करेंगे काम। धौलीगंगा इम्प्लॉयज इंटक धारचूला के वार्षिक चुनाव अखिल भारतीय एनएचपीसी वर्कर एवं इम्प्लॉयज फेडरेशन इंटक के कार्यकारी अध्यक्ष विनोद उप्रेती एवं शारदा वैली के महामंत्री अमित चौधरी की उपस्थिति में चुनाव संपन्न हुए। पिछले 3 वर्षों में यूनियन के द्वारा कराए गए कार्यों को विस्तार पूर्वक रखा गया। चुनाव में दूसरी बार मोहन सिंह धामी अध्यक्ष, बीके परिहार तीसरी बार उपाध्यक्ष, रघुवर धामी महासचिव, वीरेंद्र कुंवर संयुक्त सचिव, अंबादत्त जोशी संगठन मंत्री, नवीन जोशी कार्यालय मंत्री, कुसुम बिटालू प्रचार मंत्री तथा कृष्ण सिंह कोषाध्यक्ष वो हरिश्चंद्र लक्ष्मण बिष्ट, नवीन ह्याकी, भवानी राम, दौलत धामी, राम सिंह धामी को सदस्य बनाया गया। नवनिर्वाचित पदाधिकारियों ने संविदा कर्मियों को अधिक संख्या में संगठन से जोड़ने की बात कहते हुए कर्मियों के समाधान के लिए काम करने को अपनी प्राथमिकता बताया।